तो हेलो गाइज, गुड मॉर्निंग। तो आप सभी का स्वागत है मेरे एक और रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ, ब्लॉग वीडियो में। तो आज हो चुकी है सुबह और मैंने सुबह सुबह आया था अपने कंपनी के स्टोर में। तो मैं सोच आप सभी को बताने जा रहा हूं कि जो बुलेट ट्रेन में पहले कर्मचारी लोग, वर्कर लोग काम करते हैं, उनके लिए सेफ्टी कौन कौन सी यूज होती है, वो किन किन चीज़ों से सुरक्षित रह सकते हैं। तो आइए मैं आप सभी को बताता हूं, क्योंकि उनके लिए जो जीवन होता है वो बहुत ही अपने फैमिली के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो, जल्दी दबा दिया, घंटी में दबा देना। महत्वपूर्ण होता है। तो आइए क्रम बाय क्रम से मैं आप सभी को बताता हूं कि यहाँ पे सेफ्टी कौन कौन सी यूज होती है और यहाँ पर बहुत सारी सेफ्टियों के विषय में बताया गया। तो सर्वप्रथम फर्स्ट सेफ्टी जो हमारे यहाँ बताई जाती है वो सेफ्टी है हेलमेट। इसको लगाने से हमारे सर की चोट को एकदम, हमारे सर में एक भी चोट नहीं लग सकती है। इसको ऐसे लगाया जाता है ताकि व्यक्ति अगर ऊपर से कुछ भी सामान गिरता है, क्योंकि बुलेट ट्रेन हाइट पर बनाई गई है, अगर ऊपर से कुछ सामान गिरता है तो व्यक्ति की डेथ हो सकती है। इसके लिए पहले हमें कैप लगाना है, जिसको हम हेलमेट कहते हैं। हेलमेट से हमारा सर सुरक्षित रहेगा। और आइए अब आगे की जानकारी भी प्राप्त कर। किसी सामान को उठाने से पहले कि हाथ में खरोंच वगैरह ना आए, उसके लिए ग्लव्स दिए जाते हैं। और हमें बारिश में स्नैक वगैरह से बाइट करने के लिए ये सेफ्टी शूज दिए जाते हैं। इनको पहनने के बाद यहाँ पे स्नैक वगैरह बाइट नहीं करते, बिच्छू वगैरह। यहाँ पर देखिए 3 तरह की वर्दी दी जाती हैं। ये देखिए आपको 3 कलर की वर्दी दिख रही हैं। अब इनमें से मैं बता रहा हूँ कि आपको कौन सी और किसको ये वर्दी दी जाती है। तो सर्वप्रथम पहले ये जो वर्दी दी जाती है, ये वर्दी दी जाती है यहाँ के कर्मचारियों के लिए जो यहाँ पर काम करने के लिए आते हैं। और आइए अब इस हरी वाली वर्दी के विषय में जानते हैं। तो ये वाली जो वर्दी होती है ये दी जाती है सिविल इंजीनियर्स और यहाँ के सुपरवाइजरों के लिए। और नंबर तीसरी जो ये वर्दी दी जाती है, ये मुझे मालूम नहीं है कि ये किन के लिए दी जाती है, लेकिन अगर आपको पता है तो कमेंट में बिल्कुल बताना कि ये वर्दी को कौन कौन यूज करते हैं। और आइए और सेफ्टी के विषय में भी जानते हैं। देखिए बाइक चलाने के लिए सेफ्टी यहाँ पर तो ये हमारे पैर की गांठियों में लगाया जाता है। उसके बाद ये देखिए ये पूरा इसका पैड है, जिसमें बहुत सारा सामान रखा हुआ है जो कि हमें बाइक चलाने से पहले ध्यान देना चाहिए और इन सेफ्टियों का यूज़ करना चाहिए। तो आप सभी को ये ब्लॉग वीडियो कैसा लगा? अगर आप सभी को ये ब्लॉग वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देना और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और मुझे भी बताएं कि और कौन कौन सी सेफ्टी यूज होती है। और लास्ट सेफ्टी मैं आपको दिखाने जा रहा हूं जो कि हमारी आई इफेक्ट को कंट्रोल करता है। तो ये सेफ्टी है, ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, क्योंकि धूल कंकड़ मिट्टी आदि से बचने के लिए ये गॉगल्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो प्लीज़ दोस्तों आप सभी को धन्यवाद और सभी को सुबह की राम राम और राधे राधे।